हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल AK ऑटोटेक। गाइस, आज की ये जो वीडियो है ये आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको मिसिंग के रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताने वाला हूं। तो गाइस, बने रहिए वीडियो में एंड तक हमारे साथ। तो ये हमारे पास हुंडई की इओन कार आई है, जिसमें कस्टमर का कंसर्न था कि गाड़ी जैसे ही पहले गियर पर चलती है तो ठीक पिकअप लेती है, और जैसे ही सेकंड गियर डालते हैं तो गाड़ी झटके लेने लग पड़ती है। सो गाइस, इसके लिए चलो देखते हैं, करते हैं डायग्नोस क्या मिलता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम चेक करेंगे कि इग्निशन कोयल से स्पार्क प्लग तक जो वायर होती है, जो कोयल होती है, जहाँ से करंट सप्लाई होता है, वो हमारा करंट ठीक से प्रॉपर आ रहा है आगे या नहीं आ रहा है। सो गाइस, जैसे आप देख पा रहे होंगे, गाड़ी अभी मैंने स्टार्ट रखी है। जैसे मैं ये प्लग से वायर हटाने की कोशिश कर रहा हूँ तो इसमें कोई हलचल नहीं हो रही है। सो गाइस, वायर भी पूरी तरह से ठीक है, वायर कहीं से कटी भी नहीं है। तो करंट जो है पीछे से ही इग्निशन कोयल से करंट सप्लाई नहीं हो रहा है। जैसे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ करंट कोई सप्लाई नहीं हो रहा है। इसे देखने से गाइस यही पता चलता है कि हमारी जो इग्निशन कोयल है उसी में कुछ डिफेक्ट है, क्योंकि वहीं से करंट जो हमारा आगे सप्लाई नहीं हो रहा है, क्योंकि वायर में कोई भी कटी फटी भी नहीं है वायर कहीं से भी, और ना ही वायर डैमेज है। सो गाइस, चलो देखते हैं, इग्निशन कोयल को निकालते हैं, फिर देखते हैं क्या बनते हैं। इससे पहले गाइस हम स्पार्क प्लग को भी देखने वाले हैं, स्पार्क प्लग को भी चेक कर लेंगे, क्योंकि गाड़ी काफ़ी चल चुकी है, 60,000 किलोमीटर तकरीबन चल चुकी है। तो जैसा कि प्लग देख पा रहे होंगे आप, प्लग भी हमारे सही है। तो चलो इसके लिए खोलते हैं हम इग्निशन कोयल और देखते हैं क्या मिलता है हमें। तो जैसा कि इग्निशन कोयल को खोलने के लिए गाइस, ये हमारे पास नई इग्निशन कोयल है, इसको हम चेंज करके एक बार देखते हैं, फिर आगे आपको बताएंगे वीडियो में। तो वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहिए। ये आपके लिए गाइस वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाली है। इसके लिए गाइस 3 बोल्ट लगे होते हैं 12 नंबर के इग्निशन कोयल के, उनको हम खोलेंगे। पहले हम ये वायर को हटाएंगे, फिर हम इग्निशन कोयल को खोलेंगे। और हमने थ्रोटल बॉडी को भी अच्छे से क्लीन कर दिया है। चलो खोलते हैं इग्निशन कोयल। सो गाइस, ये जो 12 नंबर का बोल्ट है, एक यहाँ पीछे लगा होता है और 2 बोल्ट यहाँ, एक ऊपर लगा होता है, एक पीछे नीचे लगा होता है। 3 बोल्ट होते हैं टोटल इसमें 12 नंबर के। तो जैसा कि देख पा रहे होंगे आप, हमने इग्निशन कोयल को खोल दिया है। अब इसकी जगह लगाते हैं नई इग्निशन कोयल। तो कर रहे हैं इग्निशन कोयल फिटिंग। तो देखते हैं क्या मिलता है। सो गाइस, कस्टमर का यही कंसर्न था कि जैसे सेकंड गियर में गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी झटके लेने लग पड़ती है। सो हमने इग्निशन कोयल को चेंज कर दिया है, ये ऑन है हमारे पास। अब गाड़ी को करते हैं हम स्टार्ट। सो देखते हैं कैसे। सो मैंने गाड़ी को कर दिया स्टार्ट। सो गाइस, जैसा कि देख पा रहे होंगे वीडियो में आप, अभी ये जो हमारी गाड़ी है ये प्रॉपर काम नहीं कर रही है। सो हमने इग्निशन कोयल को भी चेंज कर दिया है। तो देखते हैं अब क्या बनता है। ये हमारा जो करंट है, ये 1 नंबर का करंट है जो आप देख पा रहे होंगे, ये ठीक काम कर रहा है। बट ये 2 नंबर का जो करंट है ये हमारा ठीक काम नहीं कर रहा है। मतलब जो 2 नंबर की इग्निशन कोयल है वो हमारी स्पार्क नहीं कर रही है। तो अब इसके लिए देखते हैं हम क्या बनता है। सो आप देख पा रहे होंगे, कहीं से भी कोई भी करंट पास नहीं हो रहा है। 3 नंबर का करंट भी देख पा रहे होंगे आप, ये भी ठीक काम कर रहा है। सो गाइस, इसके लिए निकालते हैं हम इसका, ये जो 12 नंबर का कपलर है इसको निकालते हैं, जहाँ से पावर सप्लाई होती है डायरेक्ट इनके लिए इग्निशन कोयल के लिए। अब देखते हैं इसमें क्या होता है। तो जैसा कि देख पा रहे होंगे आप, ये वीडियो जो हमारी 2 नंबर की इग्निशन कोयल की वायर है वो कट चुकी है। इग्निशन वायर जो है 2 नंबर की ये कट चुकी है। तो इसके लिए हमने यहाँ से निकालना है इसको। ये देख पा रहे होंगे आप, ये हमने कर दी इसी की फिटिंग। अब देखते हैं कैसी परफॉर्मेंस आती है गाड़ी की। तो ये करते हैं इसको फिटिंग, लगाते हैं इसकी वायरिंग को, जहाँ से हमने वायरिंग निकाली वहीं पर हम इसको फिट कर देंगे। सो गाइस, ये देख पा रहे होंगे आप, हमने अच्छे से इसको टेपिंग करके कैसे फिट कर दिया है। अब गाड़ी को करते हैं हम स्टार्ट और देखते हैं कैसी परफॉर्मेंस आती है। 1 नंबर निकालो। कितनी खर्चे आएगा ना, देगा ना आगे पीछे आएगी यार, हर बार नहीं होती है।
तो गाइस अब ठीक हमारी गाड़ी काम कर रही है, तो चलते हैं एक बार टेस्ट ड्राइव पर। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे हम जा रहे हैं टेस्ट ड्राइव पर और तकरीबन 4-5 किलोमीटर तक गाड़ी को चलाएंगे और उसके बाद देखते हैं कस्टमर का क्या कंसर्न होता है। सो गाइस ये वीडियो ख़ासतर उन लोगों के लिए जो मिसिंग के रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को ढूंढना चाहते हैं। तो मैं आपको बता दूं मिसिंग जो हमारे कई तरह से हो सकती है। जैसे कि इस गाड़ी में मैंने आपको दिखा दिया कि इसकी तो एक तो इग्निशन कोयल ही ख़राब थी और दूसरी जो 2 नंबर की इग्निशन कोयल है उसकी जो वायरिंग है वो पूरी तरह से कट चुकी थी, जिससे 2 नंबर के सिलेंडर में पावर नहीं बन रही थी, इसीलिए वो गाड़ी मिसिंग कर रही थी। 2 नंबर का सिलेंडर, 1 नंबर का सिलेंडर और 3 नंबर का सिलेंडर तो ठीक काम कर रहा था, बट जो हमारा 2 नंबर का है उसमें पावर नहीं बन रही थी, इसलिए जो हमारी गाड़ी बीच में मिसिंग कर रही थी और झटका ले रही थी। सो गाइज़ और साथ में मैंने आपको ये भी बता दिया कि मिसिंग की प्रॉब्लम को हम कैसे डायग्नोज कर सकते हैं। सो गाइज़ गाड़ी को चला लिया हमने 4-5 किलोमीटर और आ रहे हैं हम वर्कशॉप में। तो अब गाइज़ जो हमारी गाड़ी है वो ठीक से काम कर रही है और मिसिंग भी नहीं दे रही है। सो गाइज़ वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि मैं जो डेली वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपके पास भी कभी ऐसी प्रॉब्लम आई थी और आपको कितना नॉलेज यहाँ से गेन हुआ। सो गाइज़ थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।